गाइस, कैसे वीडियो में कपूर गेमिंग की कोई वीडियो में। तो आज हम फिर से आ गए क्लैश ऑफ क्लैन में। तो गाइस पिछले बार हम जरा वॉर अटैक कर पाए हैं, मतलब दूसरा वॉर अटैक हमारा छूट गया था। आपके वीडियो जो एक की बना दी थी। तो गाइस अब हम करेंगे करते हैं आर्मी, ठीक है, इसी में लगते और हैशते क्यों ना अपनी पूरी, ठीक है गाइस। चलो तो गाइस शुरू करते हैं अपना अटैक। और गाइस हम करते हैं, और गाइस वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक और बात बता दूं कि मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। गाइस आपके एक लाइक से हमें कितना सपोर्ट मिलता है गाइस, ये आप सोच भी नहीं सकते। तो गाइस वीडियो शुरू करते हैं। तो अटैक फाइंड मैच, हर कुछ है, ट्रॉफी अभी हमें ट्रॉफी चाहिए 15 नहीं 23। गाइस हमें मिल गया फाइनली अपना एक। चलो तो पहले सीसी चेक करते हैं। तो इसकी सीसी एक बात है, गोल्ड अच्छा खासा मिल गया। चलो डार्क एलिक्सर इतनी भी नहीं पर चलो अच्छी खासी मिल गई, और लूट भी ठीक थी और ट्रॉफी भी ठीक थी। विक्ट्री रिटर्न करते हैं हमसे। क्या हुआ रे, थोड़ा सा कोई प्रॉब्लम है। चलो आते ही अपना टर्बोनस, गोल्ड बास है।
गाइस फिर से हमें मिल गए हैं 3 स्टार यहाँ पर, मतलब अपने। सो गाइस मेरा नेटवर्क पर बात नहीं गाइस, चलो फिर से ये मिल गया हमें। सो गाइस आज के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉच माय वीडियो एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड कमेंट मी। ओके बाय।